दोस्तों आज हमारे पास आई है ग्रैंड i10 और इसमें आवाज़ आ रही है ब्लोअर चलाने पे। अभी मैं बताऊंगा आवाज़ किस चीज़ की आ रही है और क्यों आ जाती है। अभी देखिए आवाज़ कैसी आ रही है, देखिए आप सुनेगा ये आवाज़ आ रही है और ये आवाज़ आ रही है ब्लोअर मोटर से। इसमें कोई कचरा वगैरह फंस गया है, उसी की वजह से आवाज़ आ जाती है। तो इसका ब्लोअर मोटर खोल के साफ़ करेंगे और ये आवाज़ चली जाएगी। अगर आपको कोई भी और सवाल पूछना है गाड़ियों के बारे में, आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा दूसरी वीडियो बना के।